Okay, so मतलब what about Ansible? Have you tried what we did right in the dynamic inventory lab? मैंने किया हाँ, so do it right, practice it because now we are going to write in today's session we are going to learn right about playbook. So we have to understand playbook and write run playbook and do right some labs today on that. But before jumping to playbook, we need to understand few things, right? So first of all, right, we have to understand what basically why how this YAML is used, right, and how the keywords are generally right placed into that. Okay, so first of all, I will give some brief introduction about what YAML is. Okay, now if I take my notepad and I go to this, remove this. Now, first of all, in Python, most of you are aware of dictionary, right? है ना? हमने डिक्शनरी जब पढ़ा था तो हमने पता चला कि की होता है और उसके डिफरेंट टाइप ऑफ क्या होते हैं, वैल्यूज होते हैं, राइट? डिफरेंट डाटा टाइप्स के वैल्यू हो सकते हैं. तो यू हैव टू थिंक इन वेरी सिमिलर टर्म दैट YAML इज राइट बेसिकली येट अनदर मार्कअप लैंग्वेज, बट इट्स बेसिकली की ड्रिवन. तो अब जैसे मान लो मेरा एक की है, ठीक है, ए की क्या हो सकता है, इसकी वैल्यू क्या हो सकती है, स्ट्रिंग हो सकती है, या लिस्ट हो सकती है, या तो अगेन एक हैश हो सकता है. मतलब जब मैं हैश बोल रहा हूँ तो की वैल्यू पेयर की बात कर रहा हूँ, ठीक है? तो की कंसिस्ट ऑफ स्ट्रिंग, लिस्ट, हैश, डिफरेंट काइंड ऑफ इन द वे राइट यू विल रिप्रेजेंट इट. सो व्हाइल राइटिंग YAML यू विल सी इट इज वेरी पिकुलर अबाउट राइट की के अंदर कौन सा की होगा, राइट? वो की डिफाइंड है, उसका जो एक्शन है वो डिफाइंड है कि नहीं है. अ टिपिकल एग्जाम्पल, इफ आई से आई कुड हैव वन कॉल्ड नेम, राइट? ए नेम राइट वुड बी लाइक से नेम इज अ की एंड आई हैव अ वैल्यू एज अ दीपक, राइट? दिस इज अ राइट की वैल्यू. अनदर की कुड बी व्हाट, फ्रूट्स, ओके? एंड फ्रूट्स बाय द नेम ऑफ द की राइट इट लुक्स लाइक व्हाट, इट वुड बी अ लिस्ट. सो आई कैन राइट स्पेसिफाई राइट दिस लिस्ट आइटम डायरेक्टली our double quotes or can write right like mango, apple, papaya. Okay, or the same stuff, right? The same stuff. I can write like this. My bad. Right, this is again a representation, right, of a list, right, and its value. Okay, so this can also be right one of the way, right? I can write represent right my list items which contains right this. And other thing would be like, for example, I will say vegetable is a key, and inside that there are sub keys like. Green leafy, yeah. And it could have right its value inside it, right? Maybe that A B C D E F. And again, I have some other vegetables, say others. And it could have right some. Basically, right, structure-wise, you should be following the same, right, in terms of spaces. Okay, so now these are the various structure, right, in which you will see, right, in YAML file you write, basically this. Now, important is when you will be using, right, in case of Ansible, then, right, these keywords, right, should be those keywords that Ansible can understand. So Ansible must have defined this keyword and their specific meaning, right? So when you run using Ansible playbook, they will interpolate what actually name means, what actually right
fruits means. So obviously in that way they will be representing, all right? And obviously if you are aware of that fact, then it will become easier for you to write or basically change an any Ansible playbook where you want to do modification. So this is only the YAML side of knowledge that you should have, right? You should not have to learn YAML as a language, right? That is not required. Did you got my point, what I mean to say? Or what I want to pass? Yes or no? Yes, sir. Okay. Yes. Now let's take a specific example, right? From where the module is, right? And how, right, we are going to, right, start. Say I'm a very beginner, right? I don't know, right, how to write a playbook. And then where to I will start with, right? So first of all, you have to go to Ansible modules. मान लो मुझे एक EC2 instance launch करना है, ठीक है, AWS में. I'm just taking a very typical, right, example. So Ansible module index पे गया या module page पे गया, ठीक है. तो यहाँ पे क्या है आपके लिए सारे क्लाउड मॉड्यूल्स, राइट, और डिफरेंट काइंड ऑफ मॉड्यूल्स, राइट, व्हिच यू माइट यूज, राइट, इन योर प्रोजेक्ट आर ऑलरेडी, राइट, क्रिएटेड. द मॉड्यूल्स आर ऑलरेडी फॉर देम, सो यू जस्ट हैव टू यूज देम, राइट, एंड डू योर वर्क बेसिकली. तो अभी मुझे EC2 इंस्टेंस क्रिएट करना है, तो मैं क्लाउड मॉड्यूल्स में भी जा सकता हूँ, बट लेट मी गो टू द इंडेक्स. सो यू विल सी द रिचनेस ऑफ एलिजिबल मॉड्यूल फ्रॉम द स्क्रोलर, यू कैन अंडरस्टैंड, राइट, कितना ज्यादा मॉड्यूल्स है. अभी इसमें मुझे EC2 इंस्टेंस करना है, तो आई विल सर्च फॉर मॉड्यूल नेम से EC2. तो यहाँ पे देखो एक EC2 मॉड्यूल है, और इसका क्या काम है, क्रिएट, टर्मिनेट, स्टार्ट, स्टॉप एन इंस्टेंस इन EC2, मतलब AWS साइट पे. तो मैं आई विल गो हियर एज अ बिगिनर, राइट, मे बी, राइट, आई विल सर्च दिस फ्रॉम द मॉड्यूल इंडेक्स पेज एंड आई विल गो एंड सी, राइट, व्हाट दिस मॉड्यूल इज कैपेबल ऑफ. सो दिस इज द डॉक्यूमेंटेशन ऑफ दैट मॉड्यूल. यहाँ पे, राइट, इट इज, राइट, इट विल यूज पाइथन ग्रेटर देन 2.6 वर्जन, सो पाइथन 3 पे भी चलेगा, ठीक है. Boto library use karta hai, obviously I need, right, to have a Boto, right, in my system to use it. And then, right, how to connect with AWS, so I need a public IP, I need access key, I need a secret key, theek hai, assign public IP, right, to assign to the instance, and count tag, aur ye sab cheeze values mujhe define karni padegi instance banane ke liye. Image chahiye hota hai, hum log agar manually jaake karte hai to select karte hai na, सबसे पहले की इमेज चूज करते हैं, है ना, फिर हम बेसिकली सीक्रेट ग्रुप बनाते हैं, राइट, सिक्योरिटी ग्रुप बनाते हैं, तो ग्रुप बनाना, ग्रुप आई डी उसके साथ अटैच करना, ये सारी चीज़ें, इमेज चूज करना है, राइट, तो ये सारी चीज़ें, राइट, आप EC2 मॉड्यूल को पास करते हैं फॉर डिफरेंट पर्पज, स्टॉप करने के लिए, क्रिएट करने के लिए, ये सारे पैरामीटर्स यूज होंगे, ठीक है. तो ये इन्होंने मीनिंग दिया है पैरामीटर का, बट एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ, एंड दिस इज वेयर, राइट, एज अ बिगिनर इट बिकम्स वेरी यूजफुल. नाउ यू विल अंडरस्टैंड दैट this EC2 is what a module that you are going to use, right, in your actions or a task, right. So yahan se aap ye kya code hai ye utha sakte ho aur aapke jo playbook hai wahan pe dal sakte ho. Playbook pe main aaunga, playbook ka structure kaisa hai, but I'm just trying to make you understand how actions, right, can be, right, codes can be created. To main yahan se utha ke ye pura ka pura leke ja sakta hu. और यहाँ पे देखो EC2 के पास ये सारे पैरामीटर्स हैं, लिस्ट है, राइट, ये लिस्ट टाइप है EC2, और इस लिस्ट में इतने सारे, तो आपको कौन सा की नेम, कैसा इंस्टेंस टाइप चाहिए, इमेज कौन सा बनाना है, वेट पीरियड डालना है क्या उसमें, राइट, फिर ग्रुप, राइट, क्या होता है, राइट, किस ग्रुप में आप डालना चाहते हो, मतलब सिक्योरिटी ग्रुप बेसिकली, ऑलरेडी क्रिएटेड सिक्योरिटी ग्रुप है वेब सर्वर, तो उस पर अटैच करना, अगर क्रिएट करना होगा तो उसके लिए सिक्योरिटी ग्रुप मॉड्यूल यूज करनी पड़ेगी, पहले उसे बनाना पड़ेगा, फिर जो उससे जो सिक्योरिटी ग्रुप बनेगा वो आप EC2 इंस्टेंस पे अटैच करोगे. तो इस तरीके से आप, राइट, बेसिकली करते हो. तो इनका जो पैरामीटर, इनका मीनिंग यू नीड टू नो कि EC2 विल बी यूज, राइट, टू राइट दैट. ये चीज जो मैंने बोला ये क्लियर हुआ कि अगर आपको कोई मॉड्यूल लिखना है, राइट, और कोई प्लेबुक में कोई एक्शन लिखना है, तो आप क्या कर सकते हो, मॉड्यूल इंडेक्स पेज में आके उसका एग्जांपल कोड या उसे रिफर करके आप अपना स्टार्ट कर सकते हो, राइट, एज अ बिगिनर. ठीक है, इज दिस क्लियर? यस सर. ओके, तो मतलब now, ये ब्लॉक ऑफ कोड यूज करके हम एक इंस्टेंस लाइक स्पॉन कर सकते हैं पूरा, बिल्कुल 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 इंटरवेंशन. हां, विदाउट, मतलब विदाउट एनी लाइक यूआई पे जाके इंटरवेंशन करना. यस यस, हां, मतलब an automation infrastructure as a code point of view, yes, right, without using, right, UI console. Okay, okay, now we have a lab on that, don't worry, right, basically provisioning lab, Ansible se provision kaise karte hain, right?
अभी हमको एक डिप्लॉयमेंट वाला पहले करना है, डिप्लॉयमेंट पहले करेंगे उसके बाद हम प्रोविजन पे आएंगे. सर एक डाउट है यहाँ पे, की के स्टार्टिंग में कहीं कहीं पे हाइफन यूज किया है, कहीं पे नहीं यूज किया है, सो उसका कुछ, जैसे कोई कोई एग्जांपल जहाँ पे ये पे? सबसे लास्ट वाला नीचे, सिंगल इंस्टेंस विद एडिशनल आईओपीएस वाला, उसके हाँ नीचे यार. वाला. यहाँ यहाँ देखो, ये डिवाइस नेम के आगे शायद हाइफन यूज किया है, और EC2 के आगे हाइफन यूज किया है, बट हाँ, बाकी किसी के आगे हाइफन नहीं यूज तो किया है. बेसिकली बेसिकली क्यों वो, दैट इज द थिंग राइट, जो मैंने बताया आपको अभी थोड़े से पहले. वॉल्यूम क्या है, एक EC2 का लिस्ट आइटम है, विच इज अगेन अ की. इस की के अंदर भी क्या है, डिवाइस नेम है राइट, जो आप डाल रहे हो. और ये वॉल्यूम के क्या है, ये एक क्या है, एक अलग की है. ठीक है, जहां पे अलग की है वहां पे क्या आएगा, डैश आएगा. अगर इसका पार्ट है, अगर ये वॉल्यूम का पार्ट क्या है, स्नैपशॉट इज अ पार्ट ऑफ वॉल्यूम, बट डिवाइस नेम इज वन ऑफ द पैरामीटर दैट वॉल्यूम्स वांट. ओके, सो जहां पे एज अ पैरामीटर, अब क्या होता है, डिवाइस नेम में भी बहुत सारी चीजें हो सकती है, या तो स्ट्रिंग होगा या लिस्ट होगा राइट, इसीलिए. बट रिमेम्बर, ये जो स्नैपशॉट है राइट, दिस इज अ पार्ट ऑफ वॉल्यूम राइट, एंड दिस ऑल आर व्हाट, पार्ट ऑफ वॉल्यूम इन अ वे, बट दिस कुड बी अ की राइट विद अ स्पेशल पर्पस, जो लिस्ट हो सकता है, स्ट्रिंग हो सकता है, इस पॉइंट ऑफ व्यू से. तो मतलब आपको वॉल्यूम के अंदर डालना है, और वॉल्यूम के अंदर डिवाइस नेम के अंदर ये सारे वैल्यूज चाहिए रहेंगे. डिवाइस नेम के भी अंदर ये है स्नैपशॉट. डिवाइस नेम के अंदर स्नैपशॉट है, विच इज पार्ट ऑफ व्हाट, वॉल्यूम. नहीं तो क्या होता, मैं अगर वो की होता वॉल्यूम का, तो मैं यहाँ पे डैश देके स्नैपशॉट देता. अच्छा, समझे? ओके ओके, इट्स बेसिकली की का की और की का वैल्यू. समझे? ठीक है. एनीथिंग एल्स? ओके, नाउ लेट्स जंप इनटू आवर बेसिक प्रोजेक्ट राइट, जो हम लोग अभी करने वाले हैं. And after that, right, I will take you to the actual, right, execution. But where is my downloads here? Simple at the top. Yeah. Now, this is, right, one of example, right, that we are going to execute, right. Basically, this is. इसमें हम correction करेंगे, इसमें कुछ हम चीजें समझेंगे. अभी देखो, Ansible बोलता है मैं आई वॉन्ट टू यूज दिस राइट होस्ट की राइट, दिस आर द टॉप लेवल कीज राइट, जो मैंने होस्ट से स्टार्ट किया. तो होस्ट लेवल पे सूडो टास्क, जैसे आपने अभी वॉल्यूम में देखा राइट, सेम इस लेवल पे सब आ जाते हैं. तो मैं Ansible को बोलता हूँ मेरे को चाहिए इन्वेंट्री. तो इन्वेंट्री कहाँ से मैं लूंगा, जस्ट इस कमांड को मैं ब्रेक करता हूँ, और इस कमांड को आप लोग समझो. ये जो कमांड है, एग्जाम्पल कमांड लिखा है, ये मैं नीचे में लिखता हूँ, ठीक है, और यहाँ से लिखता हूँ Ansible प्ले. मैंने बोला माइनस आई, मेरा इन्वेंट्री का नाम है, स्टैटिक इन्वेंट्री मान लो यूज कर रहा हूँ. सो मेरा इन्वेंट्री का नाम है माय स्टैटिक इन्वेंट्री. ओके, ये इन्वेंट्री फाइल होगी कोई राइट, जिसके अंदर क्या होगा, होस्ट डिटेल्स होंगे. मैंने ये डाला, और इसके बाद मैंने इसको पास किया मेरा प्लेबुक. मान लो ये जो मेरा प्लेबुक है, ये पूरा का पूरा मेरा प्लेबुक है, और इसका नाम है राइट इंस्टॉल अपाचे YAML. ठीक है, इंस्टॉल अपाचे .yaml. अभी ये जो Ansible playbook, जब इस right Ansible playbook command, जब इस playbook को run करेगा, playbook का नाम क्या है, install apache yaml, इसको run करेगा, तो obviously ये सबसे पहले जाके read करेगा Ansible playbook क्या, host, host की. ये host की क्या बोलेगा, host की बोल रहा है go and check in this inventory file which you are passing or whatever the default inventory, check whether it has a section called what, db inside it or not. You know the section, everyone? Yes, section. ठीक है, मैं मेरा my static inventory file का content बोलता हूँ. कैसा है my static inventory का file का जो content है, वैसा है. ये होस्ट नेम है, ठीक है,
ओके, ये मेरा इन्वेंटरी फाइल का कंटेंट है। तो ऑब्वियसली मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ बेसिकली कि गो टू द होस्ट, राइट, यूजिंग दिस होस्ट इट इज सेइंग गो टू द इन्वेंटरी फाइल दैट इज माय स्टैक इन्वेंटरी एंड लुक फॉर द सेक्शन कॉल्ड डीपी। तो ये कौन सा उठाएगा, डीबी, और इसके जितने, इसके अंदर जितने होस्ट है उस पर क्या करेगा, आगे के टास्क रन करेगा। यस और नो, वही होगा होस्ट का मीनिंग, राइट, तभी तो उसको पास किया है। आइडली अगर हम अपाचे डाल रहे हैं तो यहाँ पे डीबी की जगह क्या होना चाहिए, अपाचे इज अ वेब सर्वर, राइट, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, वेब होना चाहिए। ये किस, कौन से होस्ट को उठाना चाहिए, वेब होस्ट को उठाना चाहिए। क्लियर और नॉट व्हाट आई मीन टू से? यस सर। ओके, ओके, नाउ लेट्स मूव। नाउ सुडो वाज यूज्ड इन अर्लियर वर्जन 1.ansible 1.9 के पीछे, राइट, सुडो यूज होता था। सुडो इज मतलब एज अ सुडो यूजर रन करना। नाउ इट हैज बिकम व्हाट, सुडो हैज बिकम व्हाट, बिकम सुडो अब चेंज होके क्या बन गया, बिकम, ठीक है। तो ये याद रखना, अभी 2. वर्जन पे सुडो यूज नहीं होगा, बिकम यूज होगा। नाउ टास्क is something, right, that you want to do, and task could be what, configuration change, deployment or service orchestration, provisioning. These are the various tasks that you will do, na, on the remote instances. So this is the keyword in which you define what, actions. So what are actions? These are your actions. In task you define what, this, these are your actions. So this is one action which is installing Apache. There is another action in which you are enabling mode rewrite in, right, Apache, and then restarting, right, that Apache. Okay. Now, remember, every task would have number of actions, and this number of action as per what you want to write, configure, deploy, service orchestrate, go up karna chahte. Is that clear? Task contains what, actions, and every action would have what, a name. कि आप क्या कर रहे हो, जिससे कि जो एग्जीक्यूटर है या जो एग्जीक्यूशन कर रहा है उसको पता चले कि कौन कौन से टास्क एग्जीक्यूट हो रहे हैं। तो नेम विल बी डिस्प्लेड टू यू, राइट, ओवर योर कंसोल, राइट, योर स्क्रीन इन विच यू आर रनिंग द प्लेबुक। व्हाट एवर आई एम सेइंग इज क्लियर और नॉट? यस सर, यस सर। नाउ दिस इज द पार्ट विच आई शोड यू इन द से एग्जाम्पल, अभी जो मैंने आपको Ansible मॉड्यूल पे बताया, राइट, एवरी एक्शन विल यूज सर्टन मॉड्यूल्स, लाइक APT इज वन मॉड्यूल, सो आई कैन यूज EC2 मॉड्यूल हियर आल्सो, राइट, इफ आई हैव टू प्रोविजन इंस्टेंस, एंड इन दिस मॉड्यूल आई विल पास दोस पैरामीटर्स, राइट, और दोस, राइट, वैल्यूज दैट आई वॉन्ट टू एक्सिक्यूट। अभी देखो यहाँ पे APT को मैंने कैसे यूज किया, एज ए लिस्ट यूज किया, नेम इक्वल टू अपाचे 2, तो मैं लिस्ट ऐसे भी पास कर सकता हूँ। और दूसरा एग्जाम्पल अगर आपका देखना है सेम वे, so I can go back and look for APT module, okay, this one, go to examples and see, मैंने name equal to करके डाला यहाँ पे, कैसे apt के अंदर name state जो भी है, right, वो value मैंने डाल दी है ना। यहाँ पे मैंने ऐसा किया, ये भी सही तरीका है, या मैं इसको नीचे में करके name colon apache 2, right, state equal to present, right, या latest, whatever, ऐसे भी मैं डाल सकता हूँ, ठीक है। दोनों representation सही है, ठीक है। obviously readable कौन सा है, ये वाला ज्यादा readable रहेगा कोड में, yes or no? yes, okay, now see every key, right, you have to understand is part of sub key. So remember the space in YAML is very important. अगर आपने APT के बाद ये name दिया और ये state आप multiple spaces के बाद name के नीचे डाल रहे हो तो गलत हो जाएगा। You have to maintain this indentation, right, or space level indentation in YAML. That is very important. Else you will get, right, some validation error, YAML validation errors. Okay, so there are tools like YAML linters, right, which will help you, right, to correct your syntactical errors that you can always use, right, in your IDE where you will be developing, right, this kind of playbook. Okay, now another important aspect here, now there are something called variables and there is something called notify. So notify is, right, again one of the key, like APT is a module, so notify is what, a key.
this key basically whenever you use in any action, this notify takes you to what? This main key called handler. जहां आपने नोटिफाई किया है वो नोटिफाई कहां लेके जाएगा आपको? हैंडलर पे. हैंडलर किस लेवल पे? टॉप लेवल पे. तो मतलब आपने बोला नोटिफाई रीस्टार्ट अपाचे, मींस दिस इज द एक्शन दैट यू वांट टू कॉल, राइट, व्हिच इज शुड बी देयर इन व्हाट? हैंडलर. देखो यहां पे मैंने एक्शन का नाम लिखा है रीस्टार्ट अपाचे 2, राइट, दिस इज द नेम ऑफ द एक्शन. सो ऑब्वियसली हैंडलर विल गो एंड कॉल दिस मॉड्यूल कॉल्ड सर्विस मॉड्यूल टू स्टार्ट, राइट, अ सर्विस, राइट, टू स्टॉप अ सर्विस, राइट, the way you will define in handler. So there could be multiple handler, right? Stop Apache 2, restart Apache 2, start Apache 2. So you can put multiple handlers like this. Is this clear? Sir, हम direct notify में नहीं लिख सकते क्या कि क्या क्या लिख सकते हो? ऐसा नहीं है. आप यहाँ पे भी rate ये service call कर सकते हो directly action के अंदर ही. But remember the standard practice should be what? A segregation. Okay. Okay. So notify is a good use case rather than writing right service in each and every action. Okay. Okay. Manage करना आपको easy रहता है. That is the main intention, right? A modularity बोल सकते हो आप. ठीक है. और एक मैंने एक और कीवर्ड यूज किया. तो ऐसे क्या बहुत सारे मॉड्यूल हैं, जैसे लाइन इन फाइल एक मॉड्यूल है, राइट, वो आप सर्च करोगे वहां पे जाके क्या बोलते हैं मॉड्यूल इंडेक्स में, तो आपको लाइन इन फाइल, ये लाइन इन फाइल क्या करता है, एक तरह का रेगुलर एक्सप्रेशन, किस फाइल में जाके कौन सा चीज चेंज करना है. अभी आप जाके मैनुअली वी आई कर रहे हो, राइट, तो मैं लाइन इन फाइल से बोल सकता हूँ मेरा डेस्टिनेशन मशीन पे ये फाइल है, यहाँ पे जाके जो भी लाइन लिसन 80 से स्टार्ट होती है उसको चेंज कर दो लिसन 8081 से. मेरा पोर्ट चेंज हो गया अपाचे 2 का. मैं 80 से अब उसको किस पे यूज करूंगा? 8081 पे यूज करूंगा, राइट, सिंपली, राइट, इन अ सिंपल वे, राइट, आई कैन डू, राइट, वर्चुअल होस्ट, राइट, जो रीडायरेक्शन रहता है तो वो भी मैंने चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो वो 80 पे रीडायरेक्ट करेगा इंटरनली, राइट, तो मैंने उसको भी चेंज करना लाइन इन फाइल में. ATC Apache sites available default.conf में जाके जो वर्चुअल 80 है उसको भी 8081 करना पड़ेगा. दिस इज द कॉन्फ़िगरेशन चेंज दैट वुड बी रिक्वायर्ड, राइट, इफ आई वांट टू चेंज माय पोर्ट. वो किया और इन सब चीज को के लिए मुझे रीस्टार्ट अपाचे लगेगा, तो मैं हर एक्शन पे रीस्टार्ट अपाचे भी कॉल कर रहा हूँ सिक्वेंसली. जब भी मेरा ये स्टेट चेंज होता है, कोई कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो रहा है, मैं क्या कर रहा हूँ? रीस्टार्ट कर रहा हूँ अपाचे, बिकॉज़ दैट इज रिक्वायर्ड. गॉट माय पॉइंट? यस और नो? यस सर. यस. सिमिलरली, राइट, वी कैन डिफाइन वेरिएबल्स ऑल्सो, राइट, हम लोग अपना वेरिएबल डिफाइन कर सकते हैं, एक यूएमएल बना सकते हैं वेरिएबल का, या इसी फाइल में कोई वेर डाल सकते हैं, राइट, और उसको हम, राइट, एक्सेस कर सकते हैं जहां पे मुझे चाहिए. फॉर एग्जांपल ये 80 मुझे जो पोर्ट है, राइट, 8081 जो भी है, राइट, जो मैं चेंज करना चाहता हूँ वो मैं चाहता हूँ उसको इंटरपोलेट करे, तो मैं क्या करता हूँ एक अलग फाइल बना के वहाँ पे पोर्ट नेम जो भी है वैल्यू की जो है, राइट, वो डिफाइन कर दूँ, राइट, पोर्ट इक्वल टू दिस, और यहाँ पे मैं उसको सोर्स करूँ सीएमएल फाइल को, राइट, अपने मेन यूएमएल फाइल पे सोर्स कर सकता हूँ, कॉल कर सकता हूँ सीएमएल फाइल को, और उस यूएमएल फाइल को कॉल करने के बाद यहाँ पे उसकी वैल्यू उस यूएमएल फाइल में जो मैंने वेरिएबल नेम दिया उसको मैं टू करली ब्रेसेस में, राइट, क्या कर सकता हूँ? इंटरपोलेट कर सकता हूँ. उसका एग्जाम्पल मैं दिखाऊंगा, राइट, जो हमारा जो सेकंड लेव है दैट वुड बी यूजिंग दैट. ओके, जस्ट आई एम टेलिंग यू दैट वेरिएबल इंटरपोलेशन इज ऑल्सो पॉसिबल इन दिस करंट, राइट, प्रोजेक्ट, राइट, वी हैव नॉट यूज्ड इट because it was not required, right, just for, right, learning purpose, right, ye set kiya. To abhi hum isko karte hain, hum kya install kar rahe hain? Apache 2. To Apache 2 kis pe install hota hai? Ubuntu variant of Unix mein. Agar httpd karna hai to yahan pe Apache 2 ki jagah kya ho jayega? httpd ho jayega. Apt ke badle mein kya ho jayega? Yum ho jayega. Aur line in file mein ek hi jagah change aayega, kahan pe? httpd.conf mein aayega, aur wahan pe jo line jis pe right port hai wahan pe ho jayega, aur wo uska bhi port check karke restart yahan pe Apache 2 kar rahe hain, wahan pe kya hoga? httpd hoga. So obviously there is a module called httpd. और यहाँ पे आपको इसका एग्जांपल भी मिल जाएगा. ठीक है, इसको सर्च करते हैं. BCDEF यहाँ पे दिया नहीं क्या इन्होंने? सॉरी, इट इज यम मॉड्यूल, नॉट एपीटी. मैं HTTPD सर्च कर रहा हूँ. HTTPD करके कोई मॉड्यूल नहीं है, यम करके मॉड्यूल, राइट, यम में आपको मिल जाएगा. HTTPD इंस्टॉल करने का एग्जाम,
ये रहा देखो, ये मॉड्यूल नेम एट्रिब्यूट लेटेस्ट। अभी देखो ये जो वेरिएबल जो है राइट, अगर आपको कुछ वेरिएबल में स्टोर किया हुआ है तो अभी आप इस तरीके से वेरिएबल कहते हैं इंटरपोलेट कर सकते हो। कहीं पे आपने पैकेजेस लिखा है, ये वेयर्स फोल्डर देखो, वेयर्स के अंदर ये पैकेजेस है और ये सारे पैकेजेस आप इंस्टॉल करना चाहते हो, तो आपने पैकेजेस कॉल किया, एक एक करके HTTPD HTTP टूल्स इंस्टॉल करेगा। सो दिस इज राइट वन ऑफ द एग्जाम्पल वेयर वेरिएबल इंटरपोलेशन इज डन। ओके, but generally we tend to define variables right separately, not in the same file, but yeah this is one of the example that you can also right think. to yahan pe aapko right sare installation aise example mil jayenge jisko aap use kar sakte ho, convert kar sakte ho right apna playbook. abhi humne apache ka kya, you can take right as a learning ki same I will convert into right installation of httpd and changing the port right doing automation right of that. to aapko try kar sakte ho. तो चलो हम लोग करते हैं लैब अपाचे 2 वाला जो इंस्टॉलेशन है वो करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे अपने AWS पे, दैट इफ वी हैव, इसको पहले नीचे पुल कर लेते हैं, ये मेरा इंस्टेंस है ठीक है, ये मेरे पास एक एंसिबल मास्टर मशीन है, इस पे हम लोग लॉगिन करेंगे, यहाँ पे हम एग्जीक्यूट करने वाले हैं ठीक है। और अभी मैं एक मशीन और बनाता हूँ जिसपे कुछ नहीं है, जिसपे राइट वी विल चेक राइट इट्स यूबंटू मशीन जिसपे अपाचे इंस्टॉल नहीं है, वो हमको राइट लॉन्च करना है। आई विल लॉन्च एन इंस्टेंस विच इज एन यूबंटू इंस्टेंस, इसमें हम लोग पोर्ट भी ऐड कर सकते हैं या हम लोग राइट डिफाइन कर सकते हैं या बाद में हम करेंगे राइट, जब अपाचे 2 इंस्टॉल हो जाएगा तो एक्सेस करने के लिए करेंगे ठीक है। तो वी विल अवेयर कि हाँ हमको पोर्ट चेंज करना पड़ेगा ठीक है। तो यू कैन सी राइट दिस इज द सर्वर दैट वी आर लॉन्चिंग एंड वी हैव टू सेट अप फ्यू थिंग्स हियर राइट। एक बार ये अप आएगा तो हम लोग तब तक एंसिबल मास्टर पे लॉग इन कर लेते हैं। I think I'm already logged in into my Ansible master machine. This is where I have my Ansible also installed. Let me check. Ansible dash dash version. Yeah. इसमें मेरा Ansible installed है. Now what I will do is I will go back to my home directory. Okay. And I will. I have not generated key. I think cat --. मुझे पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन सेटअप करना है, तो अभी यहाँ पे मेरे पास नहीं है ठीक है। तो व्हाट आई विल डू, आई विल जनरेट राइट यूजिंग SSH की जेन, SSH डैश की जेन एंड माइनस टी आर एस ए, ओके एंटर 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 राइट एंड देन कैट राइट टिल्डा डॉट SSH, माय बैड I'm already in dot SSH and then idrsa_pub idrsa.pub right? ये वाला मेरे को content उठा के डालना है। अभी मेरा मशीन भी लॉन्च हो ही गया होगा, तो अभी मैं जो ये नया मशीन है इसको मैं बोल देता हूँ ये मेरा Ubuntu web right web server है, Ubuntu web ठीक है, इसको मैंने कर दिया save, इसका आईपी ले लेता हूँ मैं, आईपी ले लिया और एक इंस्टेंस पे लॉगिन करता हूँ। मेरे पास तो है ये वाले पे जाता हूँ, इसमें मैं लॉगिन करता हूँ, तो पहले क्लियर करता हूँ इसको, यहाँ पे मैं कंट्रोल आर SSH करता हूँ, ये Ubuntu है और आईपी मेरा अलग है ठीक है, Ubuntu @ यहाँ मैंने डाल दिया मेरा आईपी, यहाँ पे किया लॉगिन ठीक है, और यहाँ पे मैंने किया vi --.ssh, इसके अंदर ऑथराइज की में एंट्री डालनी है मुझे ठीक है। तो मैं यहाँ से कॉपी करूंगा ये वाले मेरे Ansible मास्टर मशीन से, इसको कॉपी किया, इसके नेक्स्ट लाइन पे इंसर्ट मोड में आके अपना Ansible मास्टर का की
डाल दिया पब्लिक की, इसको सेव किया, मेरा पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन सेट हो गया, ठीक है, फ्रॉम माय एंसिबल मास्टर. नाउ इट्स टाइम टू क्रिएट अ प्लेबुक. सो आई एम क्रिएटिंग अ डायरेक्टरी कॉल्ड राइट एंसिबल प्लेबुक, सो दैट वी नो दैट वेयर वी आर एक्चुअली वर्किंग. एंसिबल प्लेबुक, आई विल गो इनसाइड एंसिबल प्लेबुक, ओके, एंड हियर राइट आई विल बेसिकली राइट राइट माय प्लेबुक. मुझे यहां पे अपना प्लेबुक लिखना है, तो मैं यहां पे वी आई, मैंने नाम दिया इंस्टॉल अंडरस्कोर अपाचे डॉट टी एम एल, ठीक है, और यहां से कोड उठाएंगे जो हमारे पास लिखा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है. ऊपर का तीन डॉट ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट. जनरली इन प्रैक्टिस लोग लास्ट थ्री डॉट करते हैं, राइट, टू स्टार्ट दैट वी आर स्टार्टिंग, तो आप रख भी सकते हो, उसको इग्नोर भी कर सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है सर. उसके ऊपर की जो लाइंस है वो नहीं है ना इंक्लूडेड? नहीं, ये आपको वो तो कंटेंट ऑफ यूएमएल लिखा है मैंने, राइट, कंटेंट ऑफ योर यूएमएल फाइल. ओके ओके, ऊपर वो सब इंफॉर्मेशन है बस, ठीक है. नाउ आई विल इंसर्ट एंड पेस्ट, ठीक है, ये मेरा कॉपी हो गया है, ठीक है. Web, yes, become, yes, task, ठीक है, and everything, right, it has been, right, properly copied, ठीक है, मैं इसको save कर लेता हूँ, मेरा YAML file यहाँ पे बन गया, ठीक है. अभी हमें क्या चाहिए, हमारी inventory file बनानी होगी, है ना, yes or no? अगर मैं अभी Ansible playbook command run करूँगा और inventory file pass नहीं करूँगा तो क्या बोलेगा वो, मैं पता नहीं मुझे, है ना, कि क्या कर रहे हो, मैं वो फेलियर रन करके दिखाऊंगा. पहले हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं, हमारे पास अपाचे नहीं है इंस्टॉल, जो अभी हमने जो मशीन बनाई, राइट, इसको मैं थोड़ा सा ब्रॉड कर देता हूँ सो दैट वी आर क्लियर. और ये इसके, हाँ, अभी हम लोग क्या है, कौन से मशीन पे, हमारा क्लाइंट यूबुंटू लिखा हुआ है, राइट, और वो हमारा जो एंसिबल है वो रेड हैट है ना. तो अभी मैं यहाँ पे देखूंगा क्या पी एस ए यू एक्स पाइप ग्रेप अपाचे, ठीक है, यहाँ पे इंस्टॉल नहीं है, कुछ नहीं आ रहा आउटपुट, मतलब ब्लैंक, कोई प्रोसेस नहीं दिखा रहा. ये दूसरा, ये किस पोर्ट पे हम लोग रन करने वाले, 8081 पोर्ट ना, कोड हमारा जो है वो क्या है, 8081 पोर्ट पे इसको चेंज कर रहा है, राइट, 8081 पे. तो यहाँ पे जब प्रोसेस रन होगा तो ऑब्वियसली sudo net stat minus nap pipe grep 8081 पे लिसन आना चाहिए. अभी यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा, तो ये दो कमेंट्स प्रूफ करता है कि इस जगह पे कुछ डिप्लाई नहीं हुआ है, इंस्टॉल नहीं हुआ है. अभी हम आ जाते हैं हमारे एंसिबल प्लेबुक पे. तो सबसे पहले मैं नॉर्मल रन करता हूँ, एंसिबल डैश प्लेबुक, ठीक है, एंड देन इंस्टॉल अपाचे डॉट यूएमएल रन कर रहा हूँ, ठीक है. मैंने इन्वेंट्री फाइल नहीं दिया तो इसका क्या मतलब है, एनीवन? एरर देगा. एरर क्या? कैन नॉट फाइंड, लास्ट टाइम देखा था. फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं इन्वेंटरी माइनस आई फ्लैग यूज नहीं करता हूं तो कहां, कौन सी इन्वेंटरी फाइल यूज करेगा वो, जो डिफॉल्ट, हां राइट, और डिफॉल्ट में उसको सेक्शन नहीं मिलेगा, राइट, उस हिसाब से वो क्या बोल रहा है, स्किपिंग नो होस्ट मैच्ड, मतलब इंफॉर्मेशन दिया उसने, राइट, डिफॉल्ट इन्वेंटरी पे गया ईटीसी एंसिबल होस्ट पे और उसे नहीं मिला, है ना. बट आई वॉन्ट टू क्रिएट माई ऑन इन्वेंटरी, तो मैं एक इन्वेंटरी बना रहा हूँ, वी आई इसका नाम देता हूं माय वेब और माय डेव इन्वेंटरी, समथिंग लाइक डेव एनवायरनमेंट के लिए मैं कर रहा हूं, या डेव इन्वेंटरी, स्पेसिफिक डेव इन्वेंटरी कर देता, ठीक है. मैंने डेव इन्वेंटरी फाइल बनाई, तो यहां पे मैं डाल देता हूं मेरा वेब, ठीक है, और इसके अंदर मैं डाल देता हूं क्या मेरा आईपी, कहाँ गया मेरा आईपी, 100 वाला जो है यूबंटू का, ये वाला है, यस दिस वन. तो मैं इसको कॉपी करके यहाँ डाल देता हूँ, इतना एंट्री डालने से चल जाएगा मेरा. हेलो, यस और नो? अगर मैंने ये रन, ये करके रन किया चलेगा कि नहीं चलेगा? होस्ट भी तो डालना पड़ेगा. कौन सा होस्ट?
होस्ट तो मैंने इसमें एक लिखा बार हुआ है, YAML, YAML में तो मैंने डाला है, राइट, इंस्टॉल अपाचे YAML में मैंने वेब भी लिखा है, हाँ वेब, अच्छा तो चलेगा, चलना तो चाहिए सर। ठीक है, मैं वेटिंग, कौन वेट कर रहा है, अभिजीत, ओके लेट मी ऐड हिम, अरे दो दो लोग वेट कर रहे हैं, इसको एक काम करता हूँ, मैं साउंड डाल के रखता हूँ सो पता चले कि कौन वेट कर रहा है, ठीक है, ओके। तो अभी अभी जो मेरा क्वेश्चन था ये था कि अभी मैंने इन्वेंटरी फाइल भी बना दी, ठीक है, ये मेरा इन्वेंटरी है कैट डेव इन्वेंटरी, ठीक है। नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू अ हिंट कि मेरा जो एंसिबल मास्टर है वो रेड हैट इंस्टेंस पे है, दैट इज यूजर इज सिटी यूजर, और मेरा जो लास्ट टाइम दोनों हाँ यूबंटू थे, राइट हाँ राइट तो राइट, अभी यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने सीटू डेव यूजर, इन्वेंटरी में एंसिबल यूजर पास करना पड़ेगा, राइट, एज अ यूबंटू, क्योंकि मैं यहाँ से लॉग इन कर रहा हूँ यूबंटू पे ना कुछ एक्शन करने के लिए जो SSH कम्युनिकेशन एंसिबल बैकग्राउंड पे करता है, तो मैं इसको VI करके एक फ्लैग डालना पड़ेगा मुझे, एंसिबल अंडरस्कोर यूजर इक्वल टू व्हाट Ubuntu. अगर मैं ये फ्लैग नहीं डालूं और कमांड लाइन से पास करना चाहूं तो भी कर सकता हूं यूजिंग माइनस यू फ्लैग, ओके, एंसिबल प्लेबुक में, ठीक है, सो इट डिपेंड्स राइट हाउ यू वांट टू यूज दैट। मैंने यहां पे एंसिबल अंडरस्कोर यूबंटू डाल दिया, नाउ आई एम इन अ वेरी गुड स्टेट टू रन माय एंसिबल प्लेबुक कमांड, ठीक है, मेरे पास अपना प्लेबुक है जो प्ले होगा और वो सारे कॉन्फ़िगरेशन डिप्लॉयमेंट राइट और सर्विस ऑर्केस्ट्रेशन सब करेगा, राइट, वहां पे सर्विस भी स्टार्ट करेगा यूजिंग दिस इंस्टॉल अपाचे डॉट यामल। नाउ टू रन एंसिबल प्लेबुक, माय बैड, प्लेबुक माइनस आई इन्वेंटरी फाइल का क्या नाम है, डेव इन्वेंटरी एंड माय प्लेबुक, ठीक है, देयर इज समथिंग कॉल्ड ड्राई रन वी आल्सो कैन डू, ठीक है, ड्राई रन मतलब क्या होगा, वो देखेगा सब कुछ चेक करेगा बट वहां पे कुछ करेगा नहीं, ठीक है, तो क्या है डैश डैश चेक, दिस इज व्हाट बेसिकली अ काइंड ऑफ अ ड्राई रन, ठीक है, आप ये ड्राई रन करके भी देख सकते हो, मैं अभी यहां पे किया, पहले कनेक्टिविटी देख रहा है वो, इंस्टॉल अपाचे किया उसने, ये एक्शन है ये करेगा, बाकी इसने क्या क्या वैलिडेशन किया है एक्चुअली चेक ने कि आप इसमें अभी देखो ये क्या है, ये मोड रीराइट क्यों फेल हुआ, ऑब्वियसली क्या है ये ड्राई रन था, अब ड्राई रन में एक्चुअली इंस्टॉल होता नहीं है, ड्राई रन क्या होता है सिर्फ बताने के लिए होता है कि हाँ कनेक्टिविटी जो ये है राइट ये सब कुछ सही है और आपका YAML में कुछ गड़बड़ है कि नहीं है, उसके लिए आप क्या फ्लैग यूज करते हो डैश डैश चेक। अभी मैं क्या, अभी ये फेलियर का रीजन क्या था, कोई बताएगा मुझे क्यों फेल हुआ होगा, एनीवन सर इंस्टॉल नहीं हुआ तो उसकी सर्विस फाइल भी नहीं बनी बिल्कुल होगी तो, बिल्कुल अगर अपाचे मैंने इंस्टॉल नहीं किया और उसके ऊपर मैं इनेबल मोड रीराइट देखने जा रहा हूं तो उसको तो मिलेगा ही नहीं ना, तो इसीलिए उसने राइट एरर दिया। अभी मैं विदाउट चेक रन करूंगा, मतलब चेक ने ये बोल दिया कि हाँ कनेक्टिविटी सब कुछ बराबर है राइट, मतलब YAML में भी इशू नहीं है, ठीक है, नाउ आई विल गो एंड रन दिस, अभी देखो प्ले गैदरिंग फैक्ट्स ट्रू है हमारा, ओके सब कुछ उसको पता चल गया कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है क्या है राइट, कैसे वहाँ पे इंटरप्रेटर कौन सा है, वो गैदरिंग फैक्ट्स बाय डिफॉल्ट क्या रहता है ट्रू रहता है, तो फैक्ट पूरा चेक करता है कि जिसे कनेक्ट कर रहा हूँ वो उसमें क्या है। अभी देखो इंस्टॉल अपाचे में इसने चेंज किया, मोड रीराइट भी चेंज किया, ठीक है, पोर्ट चेंज किया राइट, सर्विस रिस्टार्ट भी किया साथ साथ में, हर एक्शन पे हम लोग सर्विस रिस्टार्ट कर रहे थे राइट, एंड हैंडलर रन किया एट द एंड राइट, सब कुछ उसने नोटिफाई उठाया और बाद में हैंडलर को किया जिसे कि रिस्टार्ट अपाचे टू कॉल हुआ राइट, एंड दैट्स द बेनिफिट ऑफ हैविंग नोटिफाई। तो इसने एट द एंड मेरे रिमोट सर्वर पे जाके अपाचे डाल दिया। अभी मैं देखो यहाँ पे चेक करूंगा 8081 पोर्ट आ रहा है लिसन में, क्या चल रहा है इस पे अपाचे 2 है ना, और अगर हम प्रोसेस भी देखें तो प्रोसेस भी हमें दिख रहा है। तो क्या हुआ, हमने यूजिंग प्लेबुक एक रिमोट मशीन पे एक वेब सर्वर डिप्लॉय कर दिया और उसको कॉन्फ़िगर भी किया, उसका पोर्ट भी चेंज किया। अभी मैं इसको एक्सेस कर सकता हूँ, एक्सेस करने के लिए मुझे सिक्योरिटी ग्रुप में जाके इसका पोर्ट 8081 इनेबल करना पड़ेगा,
राइट, और उसके बाद में इस आईपी पे राइट हिट करूंगा. आई विल एडिट इनबाउंड रूल्स, एड रूल 80.81.0.0.0/0, and then right I will save rules. And then I can go to browser and write hit. So IP answer utha leta hu main. Haan se yahan se mera IP aur 8081 pe isko hum hit kar dein. Control V 8081. Correct? हुआ कि नहीं हुआ एवरीवन? ओके, नाउ दिस इज वन वेरी बेसिक फॉर द बेसिक अंडरस्टैंडिंग राइट हाउ वी रन एंड नाउ वी विल जंप इनटू अंडरस्टैंडिंग राइट सम इम्पोर्टेंट थिंग राइट इन टर्म्स ऑफ प्रोविजनिंग राइट एंड अनदर राइट इन टर्म्स ऑफ रोल्स राइट हाउ वी कैन यूज दैट. तो सबसे पहले देर इज वन रेपो इन माई गिटहब, सो एवरीवन शुड क्लोन इट राइट फॉर प्रैक्टिसिंग दैट. GitHub में जाओगे दीपक 2717 में, एक Ansible projects करके एक रेपो होगा. Ansible projects, yeah, this one. तो यहाँ पे मैंने दो एग्जांपल डाले हैं Ansible provisioning का और role का, right? We are going to do right these two labs. So मैं पहले आपको Ansible AWS provisioning का right explanation देता हूँ, what we are going to do and right how we are going to execute this. So इस project के अंदर में right आपका क्या है main YAML है, that is one as provision.yaml, right? Which will actually do the provision, means will create security group and EC2 instance right in your AWS account, right? आप span कर पाओगे basically इस lab से, ठीक है? Now basically host file is my inventory file here in this project. This host is my inventory file name, right? Host मेरा inventory file का name है. यहाँ पे मैंने कुछ server नहीं दिया है, right? Local में local host रखा है. क्या reason है? Yes, Ajay, you were saying something. Yes, sir. Here is my question is, हम fork and clone में जब भी कुछ भी project हम करते हैं clone या fork में. अभी हमें fork किया आपका you know GitHub से. तो इन दोनों में डिफरेंस क्या रहेगा ना? तो दोनों तो मोर लेस सेम ही है ना सर? नहीं मतलब सेम तो नहीं है, डिफरेंट है. तो फोर्क में क्या होता है, जब आपने मेरे इससे लिया और अगर आप राइट कुछ चेंजेस करते हो या मैं कुछ चेंजेस करता हूँ तो मेरा चेंजेस सिंक होगा अपने आप, ठीक है? आपके उस पे गॉट माय पॉइंट, सिंक कर सकते हो राइट. मतलब आपने मुझसे फोर्क किया, अगर मैं कुछ चेंज कर रहा हूँ तो आपके चेंजेस इफेक्ट हो सकते हैं अगर मैं कुछ चेंज करूँ और वहां पे डालू, ठीक है? बट क्लोन में क्या होता है, आप लोकली लेकर आते हो, जब तक आप पुश नहीं करोगे तब तक आपका चेंजेस रिफ्लेक्ट नहीं होगा आपके रेपो में, राइट? और मेरे चेंज करने से भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा. लेकिन फिर फोर्क करने से फायदा नहीं है ना सर? बहुत फायदा है. क्या पता आप किसी के जिसके साथ काम कर रहे हो राइट, और उसके अपडेट सिंक रहने चाहिए आपके कोड, जो भी ब्रांच आप, क्योंकि आप तो क्या ब्रांच पे काम करोगे, लेकिन जो मास्टर है राइट, आप चाहते हो सिंक रहे, या मेरे चेंजेस जो भी ब्रांच में ना वो आपके पास आए, ऑब्वियसली फोर्क इज बेटर ना. डिपेंड करता है ना, मतलब अगर आप किस प्रोजेक्ट पे मॉनिटर कर रहे हो और वो बंदे के साथ आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो तो ऑब्वियसली. बट दिस इज हैपन ओनली विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, फोर्क जो रहेगा. करेक्ट. ओके ठीक, थैंक यू. ओके नाउ लेट्स कम बैक टू दिस. तो एवरी प्रोजेक्ट वुड हैव इट्स ऑन इन्वेंटरी फाइल, राइट? और आप हर Ansible प्रोजेक्ट का अपना खुद का इन्वेंटरी होगा, डायनेमिक और राइट स्टैटिक. तो अभी जैसे इस प्रोजेक्ट का एक स्टैटिक इन्वेंटरी है और इसमें लोकल में लोकल होस्ट लिखा है, देयर इज नो रिमोट आईपी राइट जिससे कनेक्ट कर रहा है. क्यों? थिंक आप क्या कर रहे हो इस लैब में, क्या करना है हमें, हमें इस लैब में करना क्या है? मशीन बनाना है ना, मशीन के अंदर कुछ जाके कुछ करना नहीं है अभी. तो ऑब्वियसली मुझे क्या चाहिए, सिर्फ कनेक्शन चाहिए, वो लोकल होस्ट से इंटरनेट कनेक्शन है कि नहीं है, बस वही है. तो देयरफॉर राइट वी आर पुटिंग दिस एज अ लोकल एंड वी आर नॉट राइट गिविंग डिटेल्स अबाउट वेयर टू कनेक्ट एंड ऑल दैट, बिकॉज मैं कनेक्ट नहीं कर रहा, मैं तो इंस्टेंस बना रहा हूँ. यू गॉट माई पॉइंट? यस और नो?
एंड सिमिलरली जब मैं एंसिबल प्लेबुक रन करूंगा तो मेरे को गैदर फैक्ट्स करने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं बना रहा हूँ, मेरे को क्या जानना आगे का मशीन ही नहीं है तो उसके बारे में क्या जानूंगा, राइट? तो ऑब्वियसली यहाँ पे गैदर फैक्ट्स भी हमको फॉल्स एक्सप्लिसिटली पास करना पड़ेगा. तो ये हमारा इन्वेंटरी फाइल था. अब इसका हम कोई भी प्रोजेक्ट अगर एंसिबल के प्रोजेक्ट में लैंड अप करते हो, हमेशा कहाँ से स्टार्ट करो, जो रूट ईएमएल फाइल है जहाँ जो रन होता है एक्चुअली, राइट, वहां से आप उसको पढ़ना स्टार्ट करो एंड धीरे धीरे पीछे जाओ, राइट, इस तरह से आप उस प्रोजेक्ट को समझ पाओगे. तो अभी मैं जाऊंगा, मेरा ये मेन है कि ये रन होता है बेसिकली, राइट, जब भी कुछ बनाना है स्पॉन करना है. मैं यहाँ जाऊंगा, यहाँ पे पहले मैं सेम, राइट, इसके वट एवर देखूंगा कि होस्ट लोकल होस्ट क्या, तो मैं इन्वेंट्री फाइल में को पता चल जाएगा कि कोई लोकल होस्ट जिसमें रहेगा या कीवर्ड वो इन्वेंट्री फाइल होगा. मैं सर्च करके इन्वेंट्री फाइल भी आइडेंटिफाई कर सकता हूँ, या मुझे प्रोजेक्ट वाले ने इन्फॉर्मेशन दिया कि ये इन्वेंट्री फाइल है तो उसमें सेक्शन है. कनेक्शन मैं बोल रहा हूँ लोकल, बिकॉज आई नीड एन इंटरनेट कनेक्शन, राइट, टू कनेक्ट विद AWS अकाउंट और सेशन टू कनेक्ट विद एन AWS अकाउंट. गैदर फैक्ट्स मैंने एक्सप्लिसिटली फॉल्स किया है, क्योंकि ऑब्वियसली आई डोंट नीड एनी, राइट, डिटेल्स अबाउट द सिस्टम दैट आई एम कनेक्टिंग. Now, this is where how we source variable files. Now, this YAML files are not your playbook. These are what? A file which contains the definition of variable and their values. Now, to use those variable definition values, I have sourced in the main, right, playbook file. So, yahan pe maine usko source kiya. Ab iske andar jo bhi variable define hai, main usko use kar sakta hu, interpolate kar sakta hu. Now, it is a good starting point, right, to look into. So, we have to go and check, right, ki AWS creds mein kya aur devenvironment.yml mein kya and how they are related, right, to this provision.yml. Now, I will go to Ansible AWS provisioning and yahan pe vars folder hai aur is vars ke andar ye do. Agar main AWS creds.yml kholunga to aapko pata chal jayega ye kya, kis liye hoga, kiske liye hoga ye? AWS key aur secret access key aur secret key. Kyun chahiye access key secret key? उसमें से वैल्यू एक्सट्रैक्ट करके आप इसको रन टाइम चेंज करके पास कर सकते हो. In our case, we will be using that, and in organization also they will use. Only thing, right? They will use, right, some kind of vault, not necessary Ansible vault. It could be any vault system that is your organization using. Us vault se aap fetch karoge, aap access key, secret key, aur yahan pe pass karoge run time pe. Got my point? Main kya bolna cha raha hu? Vault are what? Secret stores. है ना, जहाँ पे सीक्रेट स्टोर करके रखते हैं. और जब भी आप अपना कोई भी प्रोजेक्ट रन करोगे तो वो सीक्रेट स्टोर से फेच करके रन टाइम पे आप वैल्यू पास कर सकते हो, है ना. तो दैट इज द मीनिंग. तो यहाँ पे हम राइट ये EC2 एक्सेस की एक्सप्लिसिटली पास करेंगे सो दैट हमारा AWS के साथ कनेक्शन बने. जब एनसीबल प्ले बुक रन होगा तो वो क्या होगा, EC2 का जो मॉड्यूल है उसको कनेक्ट होने के लिए हमें ये दो पैरामीटर पास करने पड़ते हैं, कौन सा, एक्सेस की और सीक्रेट की. और ये एक्सेस की सीक्रेट की हम यहाँ से लेके उस मॉड्यूल को पास करेंगे. जैसे कि अगर मैं वापस से इस प्रोजेक्ट में जाऊं और वापस से provision.yml पे जाऊं और अगर मैं देखता हूँ EC2 में मैं ये दो चीजें यूज कर रहा हूँ, EC2 बनाने के लिए मुझे ये दोनों पास करने पड़ेंगे, इसीलिए मैंने वो वेरिएबल में वापस स्टोर करके इसको पास किया. यू गॉट माई पॉइंट? नाउ किस फाइल में है? AWS creds में वो दो वेरिएबल है. वो दो वेरिएबल किस नाम से है? EC2 एक्सेस की और सीक्रेट की नाम से उस फाइल पे. उसका वैल्यू इंटरपोलेट किया टू करली ब्रेसेस से. ये क्या देगा? मुझे एक्चुअल वैल्यू देगा. मैं कहाँ स्टोर कर रहा हूँ? EC2 एक्सेस की, इस मॉड्यूल के EC2 एक्सेस की और सीक्रेट की को चाहिए सो दैट इट कैन कनेक्ट टू AWS अकाउंट. यस और नो? समझ में आया? Yeah, very good. Okay, समझ में आया तो you will right relate to correlate and right you can understand how to work on right with AWS provisioning or right AWS infrastructure as a code using Ansible. Okay, now the second configuration file is again very important. ये आपका किस तरह का मशीन बनाना है, right? किस रीजन में बनाना है, right? क्या कॉन्फ़िगरेशन होगा, क्या सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट करना चाहते हो, कैसे करना चाहते हो, उसका वेरिएबल है यहाँ पे, राइट? उसका राइट यू कैन से कॉन्फ़िगरेशन है यहाँ पे. दिस फाइल डजंट इज नॉट क्रिएटिंग दैट, राइट? दिस फाइल इज स्टोरिंग द वैल्यू हाउ टू क्रिएट. एंड
The actual creation is done by provision.yml. तो यहाँ पे देखो मैंने क्या define किया, मुझे मेरा machine किस region में चाहिए, मान लो US East 2 में चाहिए, तो मैं US East 2 लिख रहा हूँ. मेरा जो key pair जिससे मैं machine पे login कर पाऊंगा वो key, वो भी आप identify करते हो, आपके पास होगा. और image ID, कौन सा image, कौन सा machine आप create करना चाहते हो, right? उसका AMI ID आपको देना पड़ेगा. Got my point? This three variable and why I need it for EC2 instance creation, I need them. करेक्ट, यस और नो, समझ में आया कि नहीं? यस सर. अब आते हैं सिक्योरिटी ग्रुप. नाउ दिस इज अ वेरिएबल, सिक्योरिटी ग्रुप दिस इज अ वेरिएबल व्हिच इज, व्हिच काइंड ऑफ वेरिएबल, इट्स सॉर्ट ऑफ अ डिक्शनरी वेरिएबल यू कैन से, राइट? मतलब एक की के अंदर मल्टीपल की और उसके वैल्यूज हैं, ठीक है. सिमिलरली मैंने एक और बनाया है EC2 instances करके वेरिएबल, इसके अंदर भी मतलब राइट वो वेरिएबल है. मैं ये जो बना रहा हूँ सेट ऑफ वेरिएबल, मैं इसे क्या करूंगा, जब मैं एक्चुअल मॉड्यूल कॉल करूंगा उनको ये वैल्यू पास करूंगा वन बाय वन, क्योंकि ग्रुप बनाने के लिए, सिक्योरिटी ग्रुप बनाने के लिए मुझे सिक्योरिटी ग्रुप का नेम देना पड़ता है, उसको डिस्क्रिप्शन देना पड़ता है, और वो जो देखते हो हम लोग कंसोल में जाके एडिट इनबाउंड रूल करते हैं, तो रूल्स है ये वाला रूल्स, ये जो रूल्स है वो रूल है, राइट? उसमें हम बोलते हैं ना प्रोटोकॉल क्या, कौन सा पोर्ट अलाउ करना है और क्या CIDR. कैन यू Understand what I mean to say? क्या बोल रहा हूँ मैं? Yes sir. तो ये सिक्योरिटी ग्रुप बनाने के लिए ये सारी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेंगी, है ना? नाम, किस लिए बना रहा हूँ और क्या सिक्योरिटी रूल चाहिए मुझे, है ना? तो अभी देखो मैंने क्या बोला, SSH के लिए मेरे को एक सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट करनी है SSH, और उसमें पोर्ट क्या, कौन सा इनेबल होना चाहिए, 22, ठीक है. फिर मैं एक और सिक्योरिटी ग्रुप बनाना चाहता हूँ जिसका नाम होगा वेब, और उसमें मैं 80 और 443 पोर्ट क्या करना चाहता हूँ, इनेबल करना चाहता हूं, मतलब एंट्री डालना चाहता हूं. तो ये मैंने वेरिएबल्स डिफाइन किए, ठीक है. सिमिलरली EC2 इंस्टेंस बनाने के लिए मुझे क्या चाहिए, मेरा इंस्टेंस टाइप क्या होना चाहिए, T2 माइक्रो. इमेज मैंने ऊपर डिफाइन किया ग्लोबली, वहां से मैं इमेज आईडी उठा के इसको दे रहा हूं, इमेज आईडी, ठीक है. असाइन पब्लिक आईपी ट्रू रखा है. की पेयर जो मैंने ऊपर में इंस्टेंस की पेयर दिया है, राइट, वो की पेयर उठाएगा, ठीक है. एंड देन राइट आई एम सेइंग अटैच टू दिस इंस्टेंस व्हिच ग्रुप, SSH group that I am creating, मतलब जो मैंने ऊपर define किया, जो मेरा provision.yml create करेगा using security group module. And मैं tag दे रहा हूँ अपने host को, और कितने machine मुझे बनाने हैं, right? मैं एक dev jump host बनाना चाहता हूँ और उसका account एक है. Similarly, मैं नीचे में web करके एक instance बनाना चाहता हूँ, T2 micro same, right? But यहाँ पे मैं group दोनों attach कर रहा हूँ, web और SSH दोनों, मतलब 80 port भी और 22 port भी. और मैं कितना बनाना चाहता हूँ, यहाँ पे भी एक, अगर मैं चाहता हूँ दो बनाना, तो यहाँ पे मैं एग्जैक्ट काउंट क्या बढ़ा दूंगा, दो, तो ये मेरे को दो इंस्टेंस बना के देगा, ठीक है. तो ये सारे पैरामीटर्स वैल्यूज पास किए मैंने, और इसको मैं कहाँ कंज्यूम कर रहा हूँ, इसको मैं जाके कंज्यूम कर रहा हूँ provision.yml में. अगर आप provision.yml में देखोगे तो पहला देखते हैं EC2 ग्रुप. इंस्टेंस बनाने से पहले ग्रुप होना चाहिए, राइट, एग्जिस्ट करना, तभी अटैच कर पाएंगे. तो मैंने यहाँ पे बोला EC2 ग्रुप, दिस इज माई मॉड्यूल नेम. And this module to create security group need what, name, description, rules, reason, right, access key and secret key to connect, है ना? अब ये reason, access key, ये सब तो हम pass कर ही रहे हैं, right? और ये जो name, description, rule है वो कहाँ से आ रहा है, ये तीन चीजें कहाँ से आ रही है? देखो मैंने यहाँ पे क्या किया, with items करके use किया है और security group pass किया. security group में कितने keys हैं जो मैंने variable में define किए, दो कीज है ना, दो है या. एक किस नाम का, SSH नाम का, दूसरा वेब नाम का, है ना? तो पहला इटरेशन किसके लिए होगा, SSH के लिए होगा, तो पहले सिक्योरिटी ग्रुप SSH बनेगा. तो विद आइटम्स इज लाइक अ लूपिंग, लूप कर रहा है, मतलब उस कीज पे जो सिक्योरिटी ग्रुप वेरिएबल पे जितने कीज है उनके लिए, राइट, वो लूप कर रहा है. जैसे कि अगर मैं यहाँ पे एक साइट में और खोल लेता हूँ और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ ये वेरिएबल्स में environment.yml, ठीक है. अभी इससे correlate करो, देखो security group एक क्या है, name SSH, दूसरा क्या है, name web. तो ये दो हैं, और यहाँ पे मैंने बोला with item security group, तो मतलब क्या है, loop, पहला key उठाएगा पहले, तो पहले key उठाएगा क्या, SSH. तो SSH जो वाला जो उसने उठाया, उसमें देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, आइटम एक कीवर्ड है जिसे फेच कर सकते हैं, तो यहाँ पे आइटम डॉट नेम, तो आइटम डॉट नेम पहले क्या मिलेगा, पहले इटरेशन में SSH मिलेगा, तो नेम में क्या जाएगा, SSH, EC2 ग्रुप क्रिएट करने के लिए. फिर आइटम डॉट डिस्क्रिप्शन, पहले वाले का डिस्क्रिप्शन क्या है, द सिक्योरिटी ग्रुप फॉर जंप होस्ट,
ये वाले वैल्यू कहाँ जाएगी, सिक्योरिटी ग्रुप मॉड्यूल जो भी क्या है उसके डिस्क्रिप्शन में। फिर ये रूल्स उठाएगा यहाँ पे, पहला रूल्स क्या है, सिंपल ये वाला रूल है राइट, पहले इटरेशन पे तो ये प्रोटोकॉल टीसीपी पे 22 पोर्ट सेट कर देगा, ठीक है। एंड ऑब्वियसली दिस अ ग्लोबल EC2 रीजन, EC2 एक्सेस की राइट, EC2 सीक्रेट की, दिस अ ग्लोबल विच ऑल्सो इज रिक्वायर्ड बाय द EC2 ग्रुप मॉड्यूल। तो ये सारे वैल्यू पास किए तो पहला सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट हो गया। नाउ देयर इज अनदर की, अब वो वेब के लिए करेगा सेम, फिर वेब के लिए वेब का नेम, उसका डिस्क्रिप्शन, उसके रूल्स 80 और 443 के लिए, और सेम रीजन एक्सेस की वैल्यू मिलेगा, वो आपके EC2 ग्रुप क्रिएट हो गए। तो इस वाले पार्ट में आपके दो EC2 राइट सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट किए। आफ्टर दैट सेम लॉजिक, EC2 इंस्टेंस में मैंने दो, एक जंप होस्ट के लिए बना रहा हूँ, वेब के लिए बना रहा हूँ, तो उसके जो वैल्यूज चाहिए वहां से पास किया। जैसे कि मैंने पहले में एग्जिट काउंट 1 डाला पहले इटरेशन पे फॉर जंप होस्ट, तो एग्जिट काउंट 1 मिलेगा। सेकंड के लिए मैंने 2 डाला, तो यहाँ पे एग्जिट काउंट सेकंड इटरेशन में जो एग्जिट काउंट होगा वेब के लिए कितना आएगा, 2, तो उसके लिए 2 मशीन बनाएगा। यू गॉट माय पॉइंट एवरीवन? यस सर। ओके नाउ लेट्स डू इट राइट, इसको हम लोग करते हैं, ठीक है। तो आई विल डू व्हाट, आई विल क्लोन दिस, इस रेपो को मैं पहले क्लोन कर लेता हूँ अपने लोकल मशीन पे, HTTPS उठा लेता हूँ मैं, we'll go to my instance, PWD, मैं इसको बाहर करता हूँ, ठीक है, मेरे होम डायरेक्टरी में हूँ मैं, और यहाँ पे कुछ नहीं, मैं बन लाऊँ Ansible Playbook है, ठीक है, यहाँ पे मैं git clone करता हूँ। Wow, sudo yum install git clone, now I will git clone, हो गया। तो यहाँ पे आ गया मेरे को Ansible project, इसके अंदर मैं जाऊंगा Ansible project के अंदर EC2 launch Ansible, तो ये इसके अंदर गया, ठीक है, यहाँ पे मेरा project है ना। तो अभी हमें जो कहां जाके क्या क्या करना है, पहले तो Ansible के की जनरेट करने है राइट, सीक्रेट की एक्सेस की वो डालना है, और उसके बाद मुझे मेरा रीजन राइट की जो एसोसिएट करना है वो चेंज करना है, तो मतलब वो वेयर्स में जाके चेंज करना है, तो मैं वेयर्स में जाके चेंज करूंगा। तो पहले मैं जाऊंगा यहाँ पे EC2 में, IAM में जाऊंगा, यहाँ पे यूजर्स पे जाऊंगा, और अपना एक यूजर क्रिएट करूंगा प्रोग्रामेटिक के लिए। एक यूजर बना हुआ है कि अमन के लिए बनाया था मैंने, इसको डिलीट कर देता हूँ। नाउ आई विल ऐड यूजर, इसका नाम रखता हूँ Ansible, इसको सिर्फ प्रोग्रामेटिक एक्सेस दूंगा और कुछ एक्सेस नहीं देने वाला मैं इसको, ठीक है। इसको मूव करना पड़ेगा क्या, नहीं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ ना, हो रहा है, ठीक है। फिर इसको मैंने परमिशन दे दिया फुल, ठीक है, सब कुछ कर पाए, टैग्स नहीं डालना है मुझे, ठीक है, प्रीव्यू कर लिया मैंने और मैंने क्रिएट किया। यहाँ पे मुझे सीक्रेट की एक्सेस की मिलेगा, ठीक है, फॉर द टाइमिंग मैं यहाँ से ये कॉपी कर लेता हूँ, और गलती से भी गिट पे मत पुश कर देना अपना क्या बोलते हैं सीक्रेट की एक्सेस की, मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ, क्या नहीं करना, आपने क्लोन किया और बाद में सोचा नहीं मैंने प्रोजेक्ट सक्सेसफुल किया, मैं वापस से अपने में पुश कर लेता हूँ। अगर आपने गलती से सीक्रेट एक्सेस की के साथ कर दिया तो आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है राइट, फिर आपको पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा, ये सब करना पड़ेगा, AWS खुद ही क्रॉल करके कर लेता, और अगर AWS ने नहीं किया तो कोई और हैक कर लेगा। इट्स बेटर ये लोकली आप डाल सकते हो आपके सर्वर पे राइट, उसके बाद लैब हो जाए, उसके बाद राइट पुश करने से पहले एक्सेस की सीक्रेट की को एम्प्टी कर देना अपनी ये राइट, उसको पुश मत कर देना गलती से, ठीक है। गॉट माई पॉइंट ना सबको, ये बात जो है मैंने क्लियर है मैं क्या बोल रहा हूँ, क्यों बोल रहा हूँ? Yes, yes. ठीक है, अभी मैंने राइट अपना AWS क्रेड्स वाला YAML मैंने डाल दिया, मेरा सीक्रेट की एक्सेस की डाल दिया, तो मेरा ये काम तो खत्म हो गया, ठीक है, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। अब आ जाते हैं हमारा राइट रीजन में EC2 लेवल पे आ जाते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, कुछ आइडेंटिफाई करनी है ना चीजें लैब करने के लिए, कि मैं किस रीजन बनाना चाहता हूँ. सबसे पहले मैं कौन सा रीजन यूज कर रहा हूँ, नॉर्थ वर्जीनिया, राइट, ये रीजन है मेरा. और इस रीजन में क्या है, यूएस ईस्ट वन, तो मैं वेयर में अपना एनवायरमेंट स्पेसिफिक जो इन्फॉर्मेशन है वो डालने वाला हूँ, डेव एनवायरमेंट डॉट यामल. मैं किस रीजन में करने वाला हूँ काम, यूएस ईस्ट टू में नहीं, तो मेरा ये क्या हो जाएगा, यूएस ईस्ट वन, ठीक है. फिर मेरा इंस्टेंस की पेयर, अगर आप आपके EC2 डैशबोर्ड में जाओगे तो यहाँ पे आपके हर रीजन का अपना अलग अलग की पेयर होता है, ठीक है. आप दूसरे रीजन का की पेयर यहाँ पे यूज नहीं कर सकते. अगर यूएस ईस्ट टू यूज करें तो यूएस ईस्ट टू का की पेयर यूज करो. मेरे पास तीन की पेयर्स हैं, इसमें जो मैं जनरली यूज करता हूँ मैं वो यूज करने वाला हूँ. मेरा डेवऑप्स लर्निंग है, आई विल यूज दिस. मैं ये यहाँ पे जाके दीपक 2717 चेंज करके मैंने अपना रीजन, और याद रखना ये रीजन स्पेसिफिक होते हैं वैल्यू, ठीक है. अगर ये रीजन स्पेसिफिक नहीं रखोगे तो आपका प्लेबुक फट जाएगा, रन नहीं होगा. और मुझे AMI चाहिए तो ऑब्वियसली मैं राइट इंस्टेंस में जब लॉन्च करता हूँ तो मेरे को AMI का लिस्ट मिलता है, राइट, तो मैं वहां से यूज कर सकता हूँ. तो मैं इंस्टेंस पे गया, लॉन्च इंस्टेंस पे गया, और आई कैन राइट माई AMIs या कम्युनिटी AMIs में जाके उठा सकता हूँ, या ये जो लिस्ट आ रही है यहाँ से. अगर मान लो मुझे रेड हैट इंस्टेंसेस बनाने हैं, राइट, तो मैं ये वाला जो AMI है 64-bit x86 वाला, ये वाला उठा दिया, ठीक है, इसको कॉपी कर, ये मेरा AMI ID है, ठीक है, इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे मैंने अपडेट किया. अभी मेरा ये सिक्योरिटी ग्रुप के डेफिनेशन बराबर है, मेरे को 22 port ही चाहिए, ठीक है, CIDR IP बराबर है, वेब भी बराबर है, ठीक है. अभी यहाँ पे मुझे T2 माइक्रो चाहिए, वो दिया है, ठीक है. यहाँ पे मेरा रेट की पेयर बराबर यूज़ किया है, राइट, ये सब चीज़ें बराबर यूज़ की है, ठीक है. मैं जंप होस्ट के लिए 1 चाहता हूँ और मान लो वेब के लिए 2 चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसको 2 कर देता हूँ नंबर ऑफ काउंट. And everything else, right, look good to me, right? तो ये तीन चीज चेंज किया आपने और बस एक वेब के लिए 2 मशीन लॉन्च कर रहे हो, ठीक है. अभी मैं इसको क्या करता हूँ, सेव कर देता हूँ. तो मेरे वेरिएबल साइड से आई एम सॉर्टेड नाउ, राइट. नाउ आई विल गो बैक एंड चेक माई प्रोविजन डॉट YAML, एक बार उसको वेरीफाई कर लेता हूँ, उसमें कुछ राइट गड़बड़ तो नहीं है. तो इसमें देख लेते हैं, कनेक्शन लोकल, इन्वेंट्री लोकल होस्ट यूज़ कर रहा है, सब बराबर है, सिक्योरिटी ग्रुप, राइट, ये सब बराबर है, कहीं पे कोई ऐसा हार्ड कोडिंग नहीं है, सब वेरिएबल इंटरपोलेट कर रहा है वो, तो आई थिंक वी आर ऑल गुड, राइट. इसको मैं सेव कर लेता हूँ एंड नाउ वी कैन एग्जीक्यूट एंड राइट वी कैन सी द चेंज रिफ्लेक्टिंग हेयर इन आवर EC2, राइट, इंस्टेंस. तो अभी हम लोग चले जाते हैं अपने EC2 पे और अभी हम देखते हैं हमारे पास कितने मशीन है और जब ये लॉन्च होगा तो कितने मशीन आएंगे, ठीक है. अभी हमारे पास 2 रनिंग है बट हमारे पास एक्चुअली क्या है, कितने मशीन है, 3 मशीन है. यहाँ पे अगर देखोगे एक स्टॉप स्टेट में है ना, और ये 3 मशीन है हमारे पास. अभी कितने मशीन और लॉन्च होंगे, 3 मशीन और लॉन्च होंगे, एक जंप होस्ट नाम का और 2 वेब नाम का. और दूसरा एक और चीज जो हमें चेक करना है, हमारा सिक्योरिटी ग्रुप, लेट मी गो टू द सिक्योरिटी ग्रुप. सो यहाँ से सेलेक्ट करके नया विंडो खोल लेते हैं सिक्योरिटी ग्रुप का, ठीक है. यहाँ से इस सिक्योरिटी ग्रुप के पेज में जाएंगे, ओपन लिंक न्यू टैब, ठीक है, और इसको हटा दो, ये ऐसे ही रहने दो. यहाँ सिक्योरिटी ग्रुप में गए, ये हमारा सिक्योरिटी ग्रुप्स में गए. यहाँ पे मुझे दिख क्यों नहीं रहा था, इसी तुम्हें यहाँ कहीं होना चाहिए सिक्योरिटी ग्रुप, नीचे है क्या, हाँ नीचे में, ठीक है. तो सिक्योरिटी ग्रुप, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे SSH नाम का ऑलरेडी से एक सिक्योरिटी ग्रुप है जो पहले मैंने कभी लैब में किया, तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है. आई विल डिलीट दिस. तो एक्शन डिलीट सिक्योरिटी ग्रुप. सर अगर इसको नहीं डिलीट करते तो क्या होता, कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता, वो अपने आप बन जाता, बोलता है SSH ऑलरेडी बना हुआ है, वो ट्राई करता है, बोलता है बना हुआ है, वो एरर नहीं देता, ठीक है. It is मतलब existing को use करेगा या नया बनाता? Existing को use करेगा, नया नहीं बनाता. Okay. ठीक है. मतलब आप try कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है. तो मैं एक काम करता हूँ, SSH डिलीट करता हूँ और वेब अगर है तो रखना, पहले देख लेते हैं वेब है क्या. वेब भी होना चाहिए, वेब भी है ना, और इसका टाइम स्टैम्प देख लो.
टाइमस्टैम्प दिया होना चाहिए, या हम ऐड करवा सकते हैं टाइमस्टैम्प यहाँ सेटिंग्स में, क्रिएशन टाइम नहीं दिया इसने, ये सारी चीजें हैं इसके पास। अगर मैं सर्च करूं क्रिएशन टाइम नहीं है, वो प्रॉपर्टीज नहीं दिया इन्होंने, ठीक है। ऑब्वियसली ये नया तो क्रिएट नहीं करेगा, राइट, वही एंटिटी रहेगा, राइट, तो बस उस नाम का उसको मिल जाएगा तो उसको छोड़ देगा। तो हम एक काम करते हैं, एसएसएच डिलीट कर देते हैं, वेब रहने देते हैं, चलेगा, सो दैट वी हैव बोथ द चेक्स, ठीक है। तो मैं इसको एक्शन करके डिलीट कर देता हूँ एसएसएच को और डिलीट, ठीक है। अभी यहाँ पे हम लोग अगर एसएसएच सर्च करें, ठीक है, एसएसएच नाम का कोई सिक्योरिटी ग्रुप नहीं मिल रहा, एसएसएच ओनली नाम का है, राइट, एसएसएच नाम का नहीं है, है ना, देखो एक ही आउटपुट आया सर्च करने से। और अगर हम वेब का करें तो वेब का है होना चाहिए, देखो वेब नाम का ऑलरेडी है, ठीक है, और एसएसएच नाम का नहीं है, एसएसएच ओनली नाम का है, ठीक है, तो हमारा क्रिएट होना चाहिए एसएसएच। गुड, नाउ लेट रन। तो कैसे रन करेंगे इसको, वही एंसिबल प्लेबुक माइनस आई, कौन सा इन्वेंटरी फाइल है हमारा, होस्ट, और प्लेबुक का नाम क्या है, प्रोविजन डॉट YAML, ठीक है, ये रन करना है आपने को। चलो रन कर, फट गया पहले ही, क्या फट के, क्या किस लिए फटा, ये बोल रहे हैं कि फेल्ड डिस्कवर्ड पाइथन इंटरप्रेटर यूजर इन बट फ्यूचर इंस्टॉलेशन ऑफ अनदर इंटरप्रेटर कुड नॉट कुड चेंज दिस, इसने डिस्कवरी किया, यू डिस्कवर किया, but Ansible is using the wrong Python interpreter. Please consult the documentation. क्यों भाई ऐसा? You are a user bin Python. Please read module documentation. If required library is installed, but Ansible is using the wrong Python interpreter. Python library Boto 3. Okay. तो मेरे ख्याल से इसके पास क्या नहीं है? Boto 3 नहीं है, है ना? That is the reason of the failure. मेरे को कैसे पता चला? Python तो ऑलरेडी है, उसने देखो फेल टू इंपोर्ट द रिक्वायर्ड पाइथन लाइब्रेरी बोटो कोर और बोटो 3, तो यहाँ पे इसको क्या नहीं मिला, बोटो 3 नहीं मिला, और ऑब्वियसली AWS से कनेक्ट करने जाएगा तो उसको क्या चाहिए होगा, बोटो लाइब्रेरी चाहिए होगा। तो इसको चेक कर सकते हो, पाइथन पे जाता हूँ मैं इंटरप्रेटर पे, और यहाँ पे इम्पोर्ट राइट बोटो नहीं है, इम्पोर्ट बोटो 3 नहीं है, तो इंस्टॉल करना पड़ेगा, राइट, तो हम एग्जिट करते हैं और इंस्टॉल करते हैं, कैसे, sudo pip है, ठीक है, pip 3 लिखा हुआ है ना, हमारा पाइथन वर्जन 3 है क्या इस बारे में, कम ऑन चेक करने दो मुझे, पाइथन 3 दिख रहा है, बट मुझे मेरा एंसिबल मुझे जहां तक लग रहा है, ये देखो पाइथन 2 है, ठीक है, और which pip, there is no pip, so we need to install right pip, so I will install, क्योंकि python 2 के लिए चाहिए, sudo yum install python dash ठीक है, अभी इसको pip मिल गया, राइट, और python 2 के लिए इंस्टॉल किया, राइट, अभी हम देखेंगे which pip, अगर मैं अभी pip 3 से इंस्टॉल करता तो pip 3 के लिए जाता, अभी वो python 2 के लिए नहीं जाता, अभी मैं इंस्टॉल कर दूंगा sudo pip install, कौन सा इंस्टॉल करना है अपने को, boto एंड boto 3, बोटो कोर भी डाल दिया, ठीक है, सब कुछ कर दिया, अभी हम वापस रन करेंगे हमारा प्लेबुक, आ गया अभी सीधा प्रोविजन EC2 इंस्टेंस में, अभी क्या कर रहा है, सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट कर रहा है, चेंज, ठीक है, अभी बताओ येलो और ग्रीन का क्या मतलब है, यही कश्मीरा आपका आंसर भी है, SSH के लिए क्या आ रहा है, येलो, इसका मतलब क्या नहीं था, उसने क्रिएट किया, वेब ऑलरेडी क्रिएटेड था तो उसने ग्रीन रखा, मतलब ऑलरेडी परसिस्टेंट है तो उसको यूज किया, ठीक है,
तो अभी अगर हम सिक्योरिटी ग्रुप में जाके देखेंगे तो यहाँ पे देखो SSH नाम का भी एक सिक्योरिटी ग्रुप बन गया, आ गया। पहले SSH ओनली आ रहा था और इसमें वही 22 पोर्ट कॉन्फ़िगर रहेगा, ठीक है। अभी हमारा इंस्टेंस भी बनना स्टार्ट हो गया होगा। हाँ, अभी देखो ये इंस्टेंस क्रिएट करना स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। अभी जंप होस्ट के लिए बनाया, तो अभी हम यहाँ पे इंस्टेंस में देखेंगे तो यहाँ पे भी लॉन्च होना स्टार्ट होगा, देख रहे हो आगे पेंडिंग में काफी। So, मतलब मेरा ये डाउट था कि अगर वेब है बट उसमें वेब नाम से कोई सिक्योरिटी ग्रुप है बट उसमें अगर डिफरेंट रूल्स डिफाइंड है तो हमारा जो स्क्रिप्ट है वो फिर चेंज करेगा ना। कॉन्सेप्ट ऑफ डिजायर स्टेट इज व्हाट कश्मीरा? डिजायर स्टेट क्या होता है? अच्छा, स्टेट भी तो देख रहा हूँ। हाँ, अभी क्या है, सेमी पोर्ट है। हाँ, तो उसको कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। अगर मैंने 443 की जगह राइट कुछ और पोर्ट कॉन्फ़िगर कर दिया या कुछ नया पोर्ट डाल दिया साथ में, राइट, तो फिर क्या होगा, देयर इज चेंज इन स्टेट। चेंज इन स्टेट मींस देयर इज चेंज वुड बी रिक्वायर्ड इन दैट वेब, देन यहां पे क्या आता आपको, येलो आता। मतलब सर उसको जो चाहिए वो ऑलरेडी बना हुआ, तो वो मेहनत नहीं करेगा। बिल्कुल एकदम करेक्ट, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे इट इज क्रिएटिंग राइट जंप होस्ट, राइट, देखो डेव जंप होस्ट करके बनाया, अभी वो वेब क्रिएट कर रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो दो वेब है ना, दो वेब मशीन बोले थे और एक डेव जंप होस्ट बोला था, देखो ये लॉन्च हो गए, ठीक है, ये तीनों लॉन्च स्टेट पे। तो ऑब्वियसली राइट यूजिंग एंसिबल राइट वी आर प्रोविजनिंग राइट वी आर क्रिएटिंग। सिमिलरली यू कैन क्रिएट अ वीपीसी, यू कैन क्रिएट सबनेट राइट, एंड इन दैट राइट यू कैन क्रिएट योर इंस्टेंस, इन दैट वे यू कैन क्रिएट एंटायर ऑटोमेशन, राइट। इजी है कि नहीं है एंसिबल इस मामले में? ऑनली थिंग क्या है, आपको थोड़ा बहुत मॉड्यूल्स को जाके स्टडी करना पड़ेगा, है ना, कैसे यूज करते हैं, कैसे उस पे पैरामीटर कैसे पास करते हैं। जब आप वो करोगे तो धीरे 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 यू विल लर्न राइट हाउ टू राइट इंफ्रास्ट्रक्चर कोड यूजिंग एंसिबल। आई होप एवरीवन गॉट दिस। नाउ यू हैव टू प्रैक्टिस इट, ठीक है, इसको करना होगा, ठीक है। और इसमें आप लोग प्ले अराउंड कर सकते हो, तो मैं इसको ये बोल सकता हूँ आप इसको एक्सटेंड कर सकते हो कैसे, आपको मान लो मैंने बोला ये बनाया उसके इसको टर्मिनेट भी करना है, देयर शुड बी अ टर्मिनेशन राइट ईएमएल आल्सो। टर्मिनेशन कैसे करना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा ना, आपने जिस नाम से होस्ट बनाया जैसे वेब, तो आप टर्मिनेशन के लिए इंस्टेंस आईडी चाहिए रहता है, तो इंस्टेंस आईडी कैसे कैलकुलेट करोगे? दिस आर माय हिंट्स राइट, so you can write add something over the same project, ठीक है, try करना, challenge आएंगे तो बताना मुझे, but ये पहले तो ये lab जरूर करना, पहले basic understanding catalog करो, don't start directly implementing right termination, first achieve this and then right go for that, ठीक है, any question, anyone? सर वो आपने AMI का जो नंबर लिया था Red Hat का, और आपने Ubuntu में आपने ये किया था ना लॉन्च? मेरा Ubuntu Ansible Master है Ubuntu, राइट, तो मेरे को जो मशीन चाहिए वो तो मेरा Ubuntu भी हो सकता है, Red Hat भी हो सकता है, तो जैसा AMI पास करूंगा वैसा बनेगा, है ना? नो नो, अच्छा ये मास्टर साहब का वो है, प्लेबुक मेरा जो है वो मास्टर पे रन होगा, राइट, ओके। अभी ये देखो ये भी आप मतलब इन अ कॉन्टेक्स्ट राइट इज अ गुड क्वेश्चन, ये एंसिबल मास्टर जरूरी थोड़ी ना कि मेरा एक EC2 इंस्टेंस हो, मेरा अपना लोकल इंस्टेंस भी तो एंसिबल हो सकता है ना, इसमें अगर एंसिबल डाल दूं तो। बट क्या चाहिए मुझे, यूनिक सिस्टम चाहिए एक, ट्रू और नॉट? यस करेक्ट, सो दैट इज व्हाट आल्सो राइट, ओनली यू नीड व्हाट, एन इंटरनेट, इंटरनेट है तो आप, आपके पास एक्सेस की सीक्रेट की है तो आप AWS से कनेक्ट कर लोगे बोटो कोर लाइब्रेरी के थ्रू, एंड राइट यू विल डू व्हाटएवर यू वांट, ओके? यस सर, एनीथिंग एल्स गाइस? तो सर Ansible में स्टैटिक इन्वेंटरी इज इंपॉर्टेंट और डायनेमिक वन इज इंपॉर्टेंट? ये तो तुमने मुझे किंग करते हुए मूड सिचुएशन में डाल दिया मुझे। डिपेंड्स, जैसा जैसा नीड है उस हिसाब से होता है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है राइट, ऐसा कुछ नहीं है राइट। कई अगर मैं ये जनरली बोलूंगा अगर ऑन प्रीम होगा और उनके
सर्विस एपीआई रिटर्न नहीं होंगे राइट, और जैसे अपना आपका खुद का डाटा सेंटर है राइट, और आपके खुद के मतलब फेच नहीं कर सकते आप इन्फॉर्मेशन पूरा, तो ऑब्वियसली यू विल गो फॉर स्टैटिक इन्फॉर्मेशन राइट. बट अगर आप ओपनशिफ्ट यूज कर रहे हो या AWS यूज कर रहे हो, Azure यूज कर रहे हो राइट, Ansible सर, तो यू कैन ऑल्सो लुक फॉर डायनेमिक इन्वेंटरी है ना, एज पर द ऑटोमेशन दैट इज रिक्वायर्ड. ओके ठीक है सर, थैंक्स. Any last questions before closing the session, guys? But guys, करना जरूर. बहुत Ansible ऐसा tool है जो बहुत easily आप resume में डाल सकते हो, right? इतना कहते बोलते हैं ना, learning curve बहुत कम है. मतलब आप even Python नहीं भी जानते हो और आपको मॉड्यूल अंडरस्टैंडिंग है, उसका स्ट्रक्चर लिखने आता है, आप उस पर विन कर सकते हो इंटरव्यू में. ठीक है, तो मैं ये बोलूंगा दिस इज वन ऑफ द टूल दैट यू कैन इजीली राइट राइट और टेक पुट इन योर रिज्यूमे इट वेरी इजीली. उसके लिए आपको ज्यादा एफर्ट नहीं लगेगा बाकी के कंपैरिजन. तो डू दिस लैब्स राइट एंड राइट लर्न सो दैट यू हैव समथिंग राइट, अ वेरी गुड टूल इन योर रिज्यूमे. ओके ओके देन बाय गाइस. And have us stay safe, stay at home. ध्यान रखो, situation ठीक नहीं है बाहर. ठीक है, चलो guys, bye. Bye.